हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल क्लासी प्राची। कैसे हैं आप लोग? आज आपके लिए मैं लेके आई हूँ ये अलग से बाउंसी से बाल और साथ में एक प्रोडक्ट और उसका रिव्यू जो है ये गॉर्जियो का प्रोफेशनल डिज़ाइन इन इटली क्रिम्पर। इसको मैंने रिसेंटली में अभी नायका से ऑर्डर किया है और इसकी हम अगर आउटर पैकेजिंग की बात करें तो ये कुछ ऐसे हल्के से पीची से कार्डबोर्ड में आता है। पीच कलर का कार्डबोर्ड है, प्लस इसकी जो बाउंड्रीज है वो प्रॉपर ब्लैक से हैं और ये मैट फिनिश के साथ है। प्लस इसमें ऊपर जो हमारा क्रिम्पर है वो बना हुआ है। ब्रांड नेम में कहाँ पर ये डिज़ाइन किया गया उसका नाम लिखा हुआ है योर हेयर वी केयर। नाइस। और यहाँ पर इसमें और अदर चीज़ें लिखी हुई हैं जैसे कि प्रोडक्ट नाम, कस्टमर केयर नंबर, ईमेल आईडी, एमआरपी जो कि इसमें 1999 रुपीज़ है, बोले तो 2000 रुपये, बट मुझे आई गेस ये 1000 या 1100 के अराउंड मुझे पड़ा था। इसके यहाँ पर आई थिंक इसके और सारे प्रोडक्ट के नंबर दिए हुए, तो उसमें से ये वाला प्रोडक्ट है जो क्रिम्पर है। अब मे बी इसकी कुछ और जो इसमें अलग अलग तरह के आते हैं लाइक स्ट्रेटनर हो गया या कर्लर हो गया, उसमें उन प्रोडक्ट्स का नाम हो या फिर क्रिम्पर में ही और कई सारी प्रजाति कि आपको मोटा क्रिम्प रखना है या पतला क्रिम्प रखना है, उस अकॉर्डिंग होता हो। तो आई डोंट नो, ऐसे ज़्यादा यूज़ नहीं किया ये सब चीज़ें। मैं हेयर वाली चीज़ें कम से कम यूज़ करने की कोशिश करती हूँ, हेयर हीट वाली, बिकॉज वो कहीं ना कहीं हमारे बालों को नुकसान देती हैं और तो इस वजह से मुझे समझ में नहीं आता है। मुझे बेस्ट लगता है कि अगर आपको कर्ल करने हैं तो मैं हीटलेस कर्ल का ज़्यादा यूज़ करती हूँ और उसी को बना के अपना कर्ल वर्ल कर लेती हूँ। बाकी स्ट्रेटनर वगैरह ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ, चाहे वो ड्रायर हो या स्ट्रेटनर हो, एनीथिंग मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ। तो ये रही इसकी आउटर पैकेजिंग और अब हम बात करते हैं इनर प्रोडक्ट की। तो ये है इसका इनर प्रोडक्ट, ये रहा क्रिम्पर एंड ये रहा इसका वायर। इसको मैं कर देती हूँ पेन, और इसकी काफ़ी अच्छी लेंथ है वायर की। मतलब ये नहीं कि आपको सॉकेट के पास खड़े होकर ही क्रिम्पिंग करनी है, आप आराम से बैठ के और अपने स्पॉट पे वहाँ पर बैठ के आप इसको कर सकते हो। प्लस ये 360 डिग्री रोटेटेबल है, इसको रोटेट कर सकते हो, तो ये नहीं कि इधर से मुड़ जाएगा। अब बात करते हैं इसकी, तो ये ब्लैक इन कलर में, प्लस अंदर की जो प्लेट्स हैं, इफ़ यू आर एबल टू सी, अंदर के जो प्लेट्स हैं वो गोल्डन कलर में हैं। यहाँ पे इसका ब्रांड नेम लिखा हुआ है और अंदर थोड़े बहुत प्रिकॉशंस जो भी समझ लीजिए वो लिखा हुआ है। और ये किचन वाले चिमटे के आकार का है, बिल्कुल वैसे ही याद दिलाएगा कि हाँ रोटी पकड़ो पलटो। ये यहाँ पर ये इसका होल्डर है, यहाँ पे यू हैव टू कीप योर थंब। आपको ऐसे नहीं पकड़ना है कि आप यहाँ पे फिंगर रखें, यहाँ पर होल्डिंग तभी अच्छी। देखिए यहाँ पर ये सारे जो आपके फिंगर के मार्क्स है वो यहाँ पर बने हुए हैं। आप अपने फिंगर को यहाँ पर ऐसे होल्ड करिए, देन ये वाला जो मार्क है यहाँ पर अपना थंब रखिए और इसी से आपका प्रॉपर पूरा प्रेशर जाएगा। और या इसके साथ एक ग्लव्स भी मिलता है जिसको पहन के ही आपको करना है, बिकॉज ये काफ़ी हीट प्रोड्यूस करता है, तो आपका हाथ जल ना जाए इस वजह से ऐसे ऐसे करिए और इसके साथ यूज़ करिए। बट या इसको अगर आपने पहना हुआ उसके बावजूद ये काफ़ी गर्म लगता है, तो अगर ऐसा लगे तो आप 2-3 कपड़े या फिर कुछ और मोल्डा ग्लव्स और पहन सकते हैं। इसको मैं हटा देती हूँ। इसका पावर का बटन है, यहाँ पर ये हाई एंड लो टेम्परेचर को आप कर सकते हो एंड यहाँ पर टेम्परेचर शो होता है कि कितना टेम्परेचर है। इसको मैं ऑन करके दिखाती हूँ। इसको किया ऑन, सी यहाँ पर ये लाइट जल जाएगी एंड यहाँ पर टेम्परेचर शो होने लगेगा। इफ़ यू आर एबल टू सी, आई डोंट नो यू आर एबल टू सी और नॉट। अभी इसमें वो टेम्परेचर हल्का सा फ्लैक्चुएट होता रहता है, तो ये धीमे धीमे जैसे ये हीट अप होएगा वैसे वैसे इसका टेम्परेचर अप होता रहेगा। प्लस यहाँ पर आप अप या डाउन कर सकते हो। तो ये वाला एरो ऊपर जा रहा है तो यहाँ पर आप जितना प्रेस करोगे ये अप होता रहेगा। प्लस अगर आपको डाउन करना, आपको बहुत ही हल्का सा हीट करना है तो आप इसको डाउन कर दीजिए। इसको आप डाउन कर दीजिए, ये डाउन हो जाएगा, प्लस ये अप हो जाएगा।
इसके बाद शुरू होती है हमारी क्रिम्पिंग करने की तैयारी। अपने बालों का एक सेक्शन लेना है, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा मोटा बहुत ज़्यादा पतला सेक्शन नहीं लेंगे, और उसको अच्छी तरह से कॉम्ब कर लेंगे। देन उस पर ये हेयर स्प्रे कर लेंगे। आप ऐसे भी विदाउट हेयर स्प्रे भी कर सकते हैं, बट इससे होल थोड़े से अच्छे हो जाएंगे। एंड देन रख के इसको 3 to 5 सेकेंड तक आपको होल्ड करना है। देन छोड़ के आगे बढ़ जाइए, और फिर इसको छोड़ के आगे बढ़ जाइए। ये जो धुआं आपको निकलता दिखाई दे रहा है ना, ये बाल जलने का नहीं है, ये जो हमने स्प्रे किया हुआ है उसकी वजह से निकल रहा है। और फिर जितनी भी लेंथ तक आपको चाहिए, अगर आपको हाफ क्रिम्प करने हैं तो हाफ लेंथ तक, फुल क्रिम्प करना है तो फुल लेंथ तक। तो जितना भी आपको बालों के पार्टीशन करके करना है उतना करिए, बिकॉज कभी कभी होता है कि कोई हेयर स्टाइल में आपको आगे के बाल बाउंसी दिखाने होते हैं तो आप सिर्फ वहीं पे करते हो, एंड समटाइम्स यू वांट फुल बाल स्ट्रेट में कि क्रिम्पिंग रहें, तो उसके लिए अपने हेयर लुक के अकॉर्डिंग इसको करना चाहिए। इतने ही बाल मैंने सिर्फ थोड़े से आगे के लिए, एंड ये डबल वॉल्यूम दे रहा है। पहले जब मैं क्रिम्पिंग देखती थी किसी का तो आई वॉज लाइक ये कैसे किया जाता है, कैसे किया जाता है, इसके लिए क्या छोटी छोटी पतली पतली चोटियाँ बनाई जाती हैं। बट बाद में जब थोड़ा सा नॉलेज हुई तब समझ में आया कि अच्छा नहीं, इसकी ऐसे मशीन आती। वैसे बाहर के उसमें बहुत ही हल्के, उनके एक्चुअली बाल भी छोटे छोटे होते हैं तो उनका हो जाता है। बहुत ही थोड़े थोड़े से बाल लेंगे और उसको ऐसे कुछ स्टिक में रोल करते हैं और उससे भी ऐसा लुक उनको मिल जाता है थोड़ा बहुत। लगभग आप आधा मिनट उसको आप अच्छे से हीटअप होने दीजिए, मतलब भर का मतलब लाइक बहुत अच्छे से ये हीटअप हो जाता है उतनी देर में। और उसके बाद आप अपने बालों को प्रेप करिए। आपको कोई हीट प्रोटेक्शन का सीरम या फिर स्प्रे लगाना है उसको लगा लीजिए, बिकॉज वो थोड़ा सा ज़रूरी होता है बालों के लिए, तो आप उसको लगाइए। और उसके बाद सेटिंग स्प्रे का यूज़ करते हुए आपको कर लेना है अपने बाल को क्रिम्प। और दिस इज़ ओनली जो मुझे समझ में आता है, इट्स रियली गुड फॉर अगर आपको अपने बालों को बाउंस देना हो। सी ये बहुत ही मेरे थोड़े से बाल हैं, बट या अच्छा खासा बाउंस एज मिल गया है। अभी मैं इसको लेकिन मैं अपने बालों की बेइज्जती नहीं करवाऊंगी, इस वजह से मैं इसको ऐसे करके बिल्कुल पकड़ के नहीं दिखाऊंगी। बट ऐसे कितना ज़्यादा ये वॉल्यूमिनाइज लग रहा है कि हाँ अच्छा खासा इसमें वॉल्यूम है। तो बेसिकली मुझे जो इसका सबसे अच्छा यूज़ लगता है, अगर जिनके हल्के या लाइट बाल हैं वो इसको यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज इससे आपके बालों में काफ़ी अच्छा वॉल्यूम मिल जाएगा और आप कोई भी अच्छी सी हेयर स्टाइल कर सकते हो। मुझे जो समझ में आता है उसका करना, वो मेरे को बस फ्रंट बालों में समझ में आता है, इसी वजह से मैंने अभी भी आपको सिर्फ फ्रंट बालों में करके दिखाया है। बिकॉज एक तो लंबे बालों में खुद से इतना लंबा लंबा क्रिम्पिंग करना ना, वो बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। प्लस कर्लर में तो होता है कि आप इतना सा पोर्शन पकड़ो और उसको कर्ल कर लो, वो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। बट इसमें ऐसे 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 करके वो धीमे धीमे करके क्रिम्पिंग करना थोड़ा सा फॉर मी इट्स क्वाइट ट्रिकी। और बाकी सब तो ऑल मुझे इसका बहुत अच्छा लगा, उसकी परफॉर्मेंस अच्छी लगी। वैसे मैं इसको जब देख रही थी मार्केट में, पहली बात तो लोकल मार्केट में मुझे मिल ही नहीं रहा था जल्दी। जिनसे पूछूं, नो मैम, सॉरी मैम, नहीं है। हेयर ड्रायर और कलर वगैरह तो बहुत आसानी से मिल जाते हैं आपको, लोकल भी ब्रांडेड भी, हर एक चीज़। बट क्रिम्पर ऐसी चीज़ है जो मैं ढूंढने की कोशिश कर रही थी लोकल मार्केट में, बिकॉज मुझे ऐसा लगा कि लोकल मार्केट में सस्ता मिल जाएगा, बट वो नहीं मिला, मुझे मिला ही नहीं। फिर मुझे ऑनलाइन ही परचेज़ करना पड़ा किसी तरह, और मेरे पास है। एक्चुअली मैं ज़्यादा चीज़ों को यूज़ नहीं करती हूँ, बट पता नहीं क्यों मेरे को बड़ा अच्छा लगता है कि हाँ मेरे पास हर एक चीज़ हो।
कि आई एम हैविंग कर्लर, आई एम हैविंग स्ट्रेटनर, हेयर ड्रायर, हर एक चीज़ होनी चाहिए अपने पास। उसी का नतीजा क्रिम्पर भी, वैसे नहीं क्रिम्पर उसी का नतीजा नहीं है, क्योंकि क्रिम्पिंग कभी कभी अच्छी होती है अगर आप कोई हल्का सा बाउंसी हेयर स्टाइल कर रहे हो, या फिर एज उसमें आपको अलग अलग तरह के लुक क्रिएट करने पड़ते हैं, हेयर स्टाइल का हो गया या किसी भी चीज़ का, तो उसके लिए काफ़ी अच्छा होता है कि अगर आपको कोई बाउंसी हेयर स्टाइल करनी है या जुड़ा वाली हेयर स्टाइल करनी है, तो उसमें आप इसको बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हो कि आपने आगे जितना आपका ये वाला पोर्शन है उसमें आपने क्रिम्पिंग कर ली और आप अच्छे से हेयर स्टाइल दो। आप काफ़ी सारे ब्राइडल में अगर आप देखो वो बहुत अच्छे से क्रिम्पिंग का यूज़ करती हैं और उससे बाल ना माइंड ब्लोइंग हो जाते हैं। बट यार जब बाल को धुलो या फिर आप ऐसे करके बालों में ना ऐसे उंगली नहीं डाल सकते हो इतनी आसानी से आफ्टर डूइंग क्रिम्पिंग, बिकॉज वो हल्के से बाल हार्ड हो जाते हैं। प्लस अगर आप होल्ड करने के लिए कोई सेटिंग स्प्रे यूज़ करते हो तो बालों की तो वैसे भी बैंड बजानी होती है। तो आई ऑलवेज सजेस्ट कि अगर आप कोई भी हीट प्रोडक्ट का यूज़ कर रहे हो अपने बालों में, तो उसके बाद अपने बालों की कम से कम हफ्ता से 1.5 हफ्ता बहुत ही अच्छी तरह से केयर करिए, जिससे कि आपके बाल अच्छे हो जाएं। और जो भी हीट मिली है, जैसे होता नहीं है कि जब इंसान बुखार से उठता है तो उसको एक अलग तरह की पैम्परिंग मिलती है कि बेटा ये भी खा लो वो भी खा लो, एक एक्स्ट्रा केयर। तो उसी तरह से कि आपको ये चीज़ अगर आप कर रहे हो तो आपको एक एक्स्ट्रा केयर करनी चाहिए। इवन मेकअप में कि अगर आप मेकअप कर रहे हो तो स्किन केयर इज़ ऑल्सो अ मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट, आपको बिल्कुल ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। वैसे भी करना चाहिए, बट अगर आपने मेकअप लगाया है ना तब तो आपको बहुत ही ज़रूरी है स्किन केयर करना, ताकि स्किन को जो भी हार्म थोड़ी बहुत हुई है या आपके बालों को जो भी हार्म थोड़ी बहुत हुई हो वो सही हो सके। सो होपफुली आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ये क्रिम्पर अच्छा लगा होगा, और आप चाहें अगर आपको पसंद है क्रिम्पिंग वाले बाल तो आप इसको परचेज़ भी कर सकते हैं। नायका वगैरह पे, नायका या अमेज़ॉन हर साइट पे आई गेस मिल जाएगा इजीली। ऑनलाइन शॉपिंग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, और मैं तो बहुत बड़ी ऑनलाइन शॉपहॉलिक हूँ, मुझे ऑनलाइन शॉपिंग करना ही ज़्यादा पसंद आता है। सो होपफुली आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी, यूज़फुल लगी होगी, और अगर पसंद आई हो तो गिव अ बिग थम्स अप। इसको लाइक करिए, कमेंट करिए इस पर, और इसको और लोगों को भी शेयर करिए जिनको भी इसकी ज़रूरत पड़ सकती है या ज़रूरत हो। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब इट। नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, उसके बगल में एक बेल आइकन आ रहा होगा, उन दोनों ही चीज़ों को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नेक्स्ट वीडियो डालूँ आपको ज़रूर मिल जाए। और या कीप गिविंग मी लव एंड सपोर्ट। बाय।